दोस्तों, यदि आपकी कूलर की मोटर ऐसी आवाज़ कर रही है तो समझ लीजिए कि इसमें वायरिंग खोलना बहुत ही मुश्किल पड़ता है, क्योंकि आप देख सकते हैं कितनी आवाज़ कर रही है। ये जब चला रहे थे कूलर तो इतना साउंड हो रहा था कि पूरे बिल्डिंग में लोगों का सोना हराम हो रहा था। इतना ज़्यादा आवाज़ साउंड प्रॉब्लम आ रही थी, तो इसको हम खोल के लेके आए हैं अभी कूलर से और रिपेयर करेंगे। तो देखिए, हम अभी सीरीज में लगा के आपको चेक कराते हैं इसमें कितनी ज़्यादा साउंड प्रॉब्लम है। जो कि अभी खाली है, देख सकते हैं बहुत ज़्यादा इसमें स्पीड में आवाज़ आ रही है, कितना ज़्यादा इसमें साउंड प्रॉब्लम हो रहा है। तो इसको हम रिपेयर करेंगे। इसमें प्रॉब्लम क्या है कि इसकी वायरिंग जो है अंदर से पूरी तरह से सूख गई है। सूखने की वजह से इसके अंदर छर्रे भी कटे होंगे। ज़्यादा ऐसी प्रॉब्लम आती है तो ये वायरिंग खुलना मुश्किल हो जाता है। इसलिए कभी भी ऐसे हल्की फुल्की प्रॉब्लम यदि आ रही है तो पहले उसको वायरिंग चेंज करवा लें, सूखा ना चलाएं। नहीं तो होगा क्या कि मोटर जलने के चांस हो जाते हैं। फिर कोयल जो है इसकी हीट हो जाती है और मोटर फूक जाता है। फिर आपका ख़र्चा बेफजूल के बढ़ जाएंगे, 800-700 जो जैसे अलग अलग रेट में लेते हैं। तो इसलिए देखिए, हम इसको खोल रहे हैं बड़े सावधानी से, क्योंकि पेपर भी हीट हो गए हैं। तो कूलर के माध्यम से खोल रहे हैं। तो यहाँ से मैंने घुमाया और ये खुल गया, क्योंकि स्टेटर का पीछे का जो ढक्कन है इसी में वायरिंग का ये फिट है, ये नहीं खुलता। और देखिए वायरिंग समेत ये रोटर बाहर आ गया है आगे वाले ढक्कन से। और ये पीछे की वायरिंग तो लगभग सही है, आगे का देख सकते हैं आगे की ख़राब है। अब आगे की ही ख़राब है तो इसको हम निकालेंगे। अब ये निकालना बड़ा मुश्किल पड़ेगा, क्योंकि ये निकलेगा नहीं वायरिंग, क्योंकि सूख गई है वायरिंग, देख लीजिए। अब इसमें क्या है कि मैंने थिनर वगैरह डाला तो वो ढक्कन से तो छोड़ दिया है, लेकिन अब यहाँ शाफ्ट से कूलर से मैंने खूब कोशिश किया फिर भी निकला नहीं। और ये देख सकते हैं इसके जो वायरिंग का छर्रे थे वो अलग अलग साइड ये हो गए हैं। तो ग्राइंडर से हमको इसको काटना पड़ेगा, क्योंकि ये जो इसका अंदर का वो है ये फंस गया है और निकल नहीं रहा है वायरिंग का, जो शाफ्ट में फंसा है ये वायरिंग का। तो इसको निकालना बड़ा मुश्किल पड़ा, इसलिए ग्राइंडर से देख सकते हैं हमने निशान लगाया, काटा, इसके बाद थोड़ा चोट मारा तब निकला है। अब इसमें हम नई वायरिंग लगा दिया हूँ। अब जो है तो इसको चेक करेंगे कि इसमें अब आवाज़ तो नहीं है कोई, क्योंकि इतना साउंड हो रहा था बहुत ज़्यादा। देख सकते हैं अभी चल रहा है, इसमें कोई साउंड नहीं है। जो कि उठा के देखता हूँ तो एकदम से स्लो, मतलब कोई भी साउंड प्रॉब्लम इसमें नहीं है। तो ऐसे आप भी सही करवा सकते हैं। आप अपने से छेड़खानी ना करें, नहीं तो पेपर झड़ने के चांस होते हैं। जहाँ आपका 200 रुपये लगना है वहाँ फिर आपकी 600 रुपये लग जाएंगे, क्योंकि मोटर में ऐसे यदि आवाज़ कर रही है तो तुरंत मिस्त्री से सही करवा लें। तो दोस्तों, हम बहुत सारी ऐसी वीडियो बनाते रहते हैं, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, लाइक करना, शेयर करना। और कमेंट के माध्यम से आप कुछ को पूछना है कुछ भी तो आप पूछ भी सकते हैं हमसे। कूलर में हमने मोटर लगा दिया है, जैसा कि आप देख सकते हो इसमें कोई भी आवाज़ नहीं, खाली चलने की आवाज़ आ रही है। दोस्तों, ऐसी यदि प्रॉब्लम आती है तो आप भी सही कर सकते हैं और पूछ सकते हैं कमेंट के माध्यम से कि ऐसी प्रॉब्लम आ रही तो क्या ख़राबी होगी और कैसे सही करें, कितना खर्चा आएगा। तो हम ज़रूर आपको बताएंगे। तो दोस्तों, ज़रूर वीडियो अच्छी लगी होगी आपको।